مسئلہ چل پڑا کہ مرزائیت کے متعلق. اب یہاں پر کئی بولیاں آ رہی ہیں میڈیا پر. اب وقت نہیں, میں صرف دو باتیں عرض کرتا ہوں, یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ مرزائی اور قادیانی یہ وہ فرقہ ہے کہ جو صرف کافر نہیں, یہ فرقہ مرتد فرقہ ہے. کیا لفظ بول رہا ہوں؟ یہ صرف کافر نہیں بلکہ کیا ہے؟ مرتد. اب یہ مسئلہ نہ وزیر اعظم صاحب کو سمجھ آ رہا ہے, نہ ہمارے مذہبی امور کے وزیر کو سمجھ آ رہا ہے, اور افسوس یہ ہے کہ ہمارے بڑے بڑے مفتیان کرام جنہوں نے پورے وہ حلوے والی دیگ جتنی پگڑی رکھی ہو, یہ سمجھ ان کو بھی نہیں آ رہا. اس لیے یہ بات ذہن میں رکھ لو, ہندو کافر ہے مرتد نہیں, عیسائی کافر ہے مرتد نہیں, یہودی کافر ہے مرتد نہیں, لیکن مرزائی وہ کافر ہے جو زندیق اور مرتد کافر ہے. اس لیے یاد رکھو, اب فرق کیا ہے کہ جو زندیق اور مرتد کافر ہے اس کا حق ہے اس کو قتل کرنا. کیا لفظ میں نے بولا؟ اس کا حق ہے اس کو. ہاں, اس میں علماء نے بحث کی کہ تین دن تک اسے سمجھایا بجھایا جائے, توبہ کی تلقین کی جائے, اگر انکار کرے تو اس کی سزا قتل ہے قتل. پھر کہہ رہا ہوں, مرتد کافر کی سزا کیا ہے؟ مرتد کا حق یہ ہے کہ ان یقتلا. مرتد احق کو ان یقتلا, مرتد کا حق ہے کہ اس کو کیا کیا جائے. یہاں دو حق ہیں, ایک ہے محمد مصطفیٰ کا حق, وہ محمد مصطفیٰ کا حق یہ ہے کہ جو شخص محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالے, محمد مصطفیٰ کا حق ہے کہ اس گستاخ کو قتل کر دیا جائے. یہ کس کا حق ہے بولو؟ یہ میرے نبی کا حق ہے. امام کائنات کا حق یہ ہے کہ امام کائنات کے گستاخ کو قتل کیا جائے, اور مرتد کافر کا حق کیا ہے کہ اس کو تین دن تک سمجھا کر اگر نہیں مانتا تو اسے قتل کیا جائے. تو یہاں دو حق اکٹھے ہو گئے, ایک ہے کتاب و سنت اور حضرت محمد مصطفیٰ کا حق. وہ حق بھی یہ کہتا ہے کہ مرزائی یہ واجب القتل ہیں, ان کو قتل کیا جائے, اور خود مرتد کافر کا حق بھی یہ ہے, احق کو ان یقتلا, جب اس کا حق بھی قتل اور اسلام کا حق بھی قتل. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں, اگر اقلیتوں کو حق دینا ہے تو آج سے اعلان کر دیا جائے کہ مرزائیوں کو تین دن تک مہلت دی جائے, ہم ان کے شکوک و شبہات کو ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ آئیں, اگر جس محفل میں آئیں, جس طرح اپنے شکوک و شبہات علمی شبہات دور کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارا کام ہے. اور اس کے بعد تین دن کے بعد تمام مرزائیوں کو ملک پاکستان میں لین میں کھڑا کر کے قتل کر دیا جائے. یہ شرعی حق ہے, اور اس اقلیت کا حق بھی یہی ہے. میں تھوڑا سا مسئلہ نرمی سے کر رہا ہوں, آرام سے کر رہا ہوں,
इसलिए कि अब मुझे यकीन हो गया है कि आपके हुक्मरानों को दीन का पता ही नहीं, और आपके हुक्मरानों के साथ जो मौलवी हैं इनको भी नहीं पता। अब वो मौलवी क्या कह रहे हैं? मौलवी कह रहे हैं कि अगर मिर्ज़ई हमें काफिर न कहें, एक मौलवी साहब की तकरीर है, मिर्ज़ई हमें काफिर कहती हैं, हम उन्हें अकलियत क्यों माने? अकलियत वो हमें काफिर कहती हैं, हमारे अकाबिर को काफिर कहा? ओ बेईमाना, सुन ले मेरी बात, खुदा की कसम मिर्ज़ई हमें जुनैद बगदादी के दर्जे का वली मान ले, तब भी मिर्ज़ई मुर्तद और काफिर है। ये कौन सी बात है? मिर्ज़ई जी हमें काफिर कहती है इसलिए हम उन्हें काफिर कहती है, ये कतन वजह नहीं। मिर्ज़ई हमें औलिया अल्लाह मान ले, शेख अब्दुल कादिर जीलानी के दर्जे का वली मान ले, काबा के रब की कसम मिर्ज़ई फिर भी मुर्तद है, फिर भी काफिर है, क्योंकि वो मेरे नबी की खत्मे नबूवत का मुनकर है। फिर एक मौलवी, और जी अगर वो पाकिस्तान का आईन मान ले तो फिर हमारा इतराज नहीं, तुम्हें शर्म नहीं आती? पाकिस्तान का आईन मान ले फिर तुम्हें इतराज नहीं, तू कुरान का आईन कौन मानेगा? किताब सुन्नत का आईन, वो जो कहते हैं मुर्तद की सजा कत्ल है, कत्ल, उसको अकलियत के हुकूक नहीं मिल सकते। लेकिन हमारे मुफ्तियाने किराम, अल्लाह इनको हिदायत दे, ये सिवे अगर वो पाकिस्तान का आईन मान ले तो फिर हमें कोई इतराज नहीं। तुम्हें इतराज नहीं, मुसलमानों को फिर भी इतराज है। हम कहते हैं एक ही मिर्ज़ई की सजा वो कत्ल है, कत्ल, वो मुर्तद फिरका है, इसलिए उसको कोई किसी किस्म के इस्लामी तहफ्फुज़ात नहीं मिल सकते। हजरत सिद्दीक अकबर ने इनको अकलियत बनाया था या कत्ल किया था? मदीना की रियासत थी या ये रियासत है? मदीना में खत्मे नबुव्वत के मुनकर हर काफिर और मुशरिक जो कलमा पढ़ के फिर कुफर और शिर्क का इर्तिकाब करे, इस्लामी हकूमत पे फर्ज है, इस्लामी हकूमत की जिम्मेदारी है कि उस पर इत्माम हुज्जत के बाद उसको कत्ल कर दिया जाए, उसको जलील किया जाए, कत्ल किया जाए। इसलिए याद रखो, मिर्ज़ई इस वजह से काफिर नहीं कि वो हमें काफिर कहते हैं, मिर्ज़ई इस वजह से काफिर नहीं कि वो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, मिर्ज़ई इस वजह से काफिर भी है और मुर्तद काफिर है कि वो खत्मे नबुव्वत का मुनकर है। और जो मुर्तद है उसको अकलियत के हुकूक मिल सकते? हिंदू को मिल सकते हैं, क्योंकि हिंदू काफिर है लेकिन मुर्तद नहीं। हिंदुओं ने कभी कहा कि हम मुसलमान हैं? ईसाइयों ने कभी कहा है मुसलमान हैं? यहूदियों ने कभी कहा है मुसलमान हैं? अजीब बात है कि वो तो अपने आप को काफिर कहते हैं लेकिन मिर्ज़ई कुफर पर इस्लाम का लिबादा और उधर कलमा और उधर खत्मे नबुव्वत का इनकार। इसलिए याद रखना कि ये मुर्तद टोला और मुर्तद फिरका है, इस पे अहकाम मुर्तदीन के जारी होंगे, ये कभी भी इस्लामी मुल्क की अकलियत का रुकन भी नहीं मिल बन सकते और इस्लामी मुल्क का कोई इस्लामी हक भी इनको नहीं मिल सकता। इनका हक ये है कि इन्हें कत्ल किया जाए। और ये बात दूसरी मैं अर्ज कर रहा हूं के हमारे हुक्मरान इस हद तक ताकूती निजाम के पुजारी बन चुके हैं, दज्जाली निजाम ऐसा इनके सीनों में रच चुका है कि एक तरफ मुल्क की हालत क्या है, मुल्क के अवामी तबकात की हालत क्या है, कोरोना की वबा और
मसाजिद बंद, मदारिस बंद, बाजार बंद, हर चीज को बंद किया हुआ है। और अब ये वक्त था कि अल्लाह के इस अजाब से डर के अल्लाह की तरफ रुजू किया जाता, लेकिन हमारे हुक्मरान ऐसे बदबख्त है कि इनकी सोच अल्लाह की तरफ आती नहीं। ये सिर्फ टीवी पे किसी को बुला लिया एंकर को और उससे दुआ करवा ली, बस अल्लाह राजी है, वो भी टीवी पे बैठ के दुआ हो रही है अल्लाह को राजी करने के लिए, लेकिन इनके सीनों में शैतान ऐसा रच बस चुका है और ऐसे शैतान ने डेरे लगाए कि ऐसे अजाब के दौरान इस बात को तय किया जा रहा है कि मिर्जियों को हक दिया जाए। और जालिमों कुछ तो शर्म कर दे, इस दौरान तो बड़े से बड़ा बागी भी अल्लाह की तरफ रुजू करता है और बड़े से बड़ा बागी भी तौबा करता है। और तुम जालिमों ऐसे हालात में भी खुदा से नहीं डरे और उल्टा खत्मे नबूवत के दुश्मनों को तहफ्फुज़ देने के लिए तुम तुले हुए हो। अल्लाह जाने तुम किसकी बोली बोलते हो। एक औरतों को हुकूक दिए और वो औरतों के हुकूक कपड़े उतार के गली पे फिरे और मेरी जिस्म मेरी मर्जी, ये औरतों को हुकूक दिए। और दूसरा मिर्जियों के हुकूक के लिए ये कोशा हैं। और अगर हुकूक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में नहीं मिल रहे तो वो खालिस आले इस्लाम को नहीं मिल रहे, मुसलमानों को नहीं मिल रहे और इस्लाम को नहीं मिल रहे। कुरान का हक, मोहम्मद मुस्तफा का हक ये था कि इस मुल्क में इस्लामी निजाम नाफिज होता, किताब सुन्नत का निजाम नाफिज होता। तो ऐसे कार्टून हुक्मरान ये फिर फांसी के फंदे पे होते, ये तख्ते दार पे होते, तख्ते हुकूमत पे ना होते। लेकिन आज हमारी सुस्ती की वजह से हर निखट्टू वजीर आजम, हर निखट्टू सदर और हर निखट्टू हुक्मरान हम पे मुसल्लत है। बहरहाल ये आखिर पे कहना चाहता हूं कि ये मसला खत्मे नबूवत का ये मामूली मसला नहीं, इस मसाला की खातिर हर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल और खातमुन नबीजीन मानने वाला मुसलमान अपनी जान, माल, बच्चे, अपना सब कुछ इस मिशन पे कुर्बान करने के लिए अपनी सआदत समझता है और अपने लिए सारी दुनिया की कामयाबी समझता है। इसलिए हुकूमत से कहता हूं कि ऐसी गलती करके पूरे मुल्क का अमन खराब न करें। और फिर अगर ये कानून आपने तय किया, फिर तुम्हारा तख्ता उल्टना ये फर्ज हो जाएगा और फिर तुम्हारा इलाज करना हर मुहम्मदी गुलाम पे फर्ज होगा। इसलिए तुम जो काम कर रहे हो वो करते रहो, लेकिन खत्मे नबूवत को भी ना छेड़ो और दीनी शायर को भी ना छेड़ो। इसी में तुम्हारी आफियत है। बाखरुदाबाना अलहम्दुलिल्लाह।